السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی ہم آج اپنے اوور آل نویں سیشن کا آغاز کر رہے ہیں. ابھی ہم نے جو ابھی تک ڈسکس کیا تھا اس کے اندر ہم نے شروع میں دیکھا تھا کہ رسٹ کے اندر جو پروگرام اوپن کرنا ہوتا ہے, کمپائل کرنا ہوتا ہے, رن کرنا ہوتا ہے, وہ ہم کیسے کرتے ہیں. اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ ویریبلس کون کون سے ہوتے ہیں, ان کی ٹائپ پھر ہم نے دیکھنا شروع کی. تو ہمیں پتہ چلا کہ دو میجر کلاسز ہیں, ایک اسکیلر ٹائپ کے ویریبلس ہوتے ہیں اور ایک کمپاؤنڈ ٹائپ کے. تو اسکیلر کی پھر ہم نے چار ٹائپس کے نام دیکھے تھے, نمبر ون انٹیجر, دین فلوٹ, اور دین بولین اور کریکٹر تھے. اور کل ہم نے ذرا انٹیجر اور فلوٹ کو ان ڈیپتھ ریویو کیا تھا. تو آج ہم ابھی والے سیشن میں دیکھیں گے کہ بولین اور کریکٹر ڈیٹا ٹائپ جو ہے نا وہ کیا ہوتی ہیں اور ان کو ہم کیسے یوز کرتے ہیں. اچھا, ایک بڑی امپورٹنٹ بات وہ یہ کہ اس طرح مطلب ابھی اسائنمنٹس چل رہی تھی, اسائنمنٹ نمبر 3 وغیرہ میں, تو بہت سارے خواتین و حضرات جو ہیں انہیں جب ایرر آتا ہے نا رسٹ کے پروگرام میں تو وہ بڑے پریشان ہو جاتے ہیں. اتنا وہ کرنل پینک نہیں ہوتا ہوگا رسٹ کا جتنا نا وہ لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ تو ایرر آ گیا, کوئی تباہی مچ گئی. اور میں آپ کو بتاؤں کہ رسٹ کا جو کمپائلر ہے وہ 90% آف دا ٹائمز آپ کو اتنے اچھے طریقے سے گائیڈ کرتا ہے کہ نہ صرف آپ کو ایگزیکٹ لائن اور ایگزیکٹ پوائنٹ بتاتا ہے جہاں آپ غلطی کر رہے ہوتے ہیں, بلکہ ساتھ آپ کو ایک ہینٹ بھی دے دیتا ہے کہ اگر آپ یہاں پہ کچھ ایسا کر دیں نا تو آپ کا ایشو حل ہو جائے گا. تو لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم وہ ایرر پڑھتے نہیں ہیں. تو اگر ہم لوگ یہ عادت ڈال لیں نا تھوڑی سی, مطلب تھوڑا سا آپ دیکھیں وہ جہاں پہ وہ لال رنگ کے اس کے ڈاٹ سے آ رہے ہوں گے وہاں جائیں اور وہاں جا کے مطلب آپ اس ایرر کو ریڈ کریں اور اس جگہ کے اوپر دیکھیں کہ کیا چیز ہے جس کے اوپر وہ ایرو دے رہا ہے, تو آپ کو نا تھوڑا سا نا ایک ہنٹ مل جائے گا کہ اچھا یہاں پہ میں نے غلطی کی ہے, اس پوری اس والی لائن میں کی ہے. مطلب آپ کے پروگرام کے کوڈ میں 10 لائنز ہیں تو آپ کو یہ بتا دے گا کہ آپ کی 6 نمبر لائن میں ایشو ہے, اور پھر وہ کوشش کر کے آپ کو اس 6 نمبر لائن کے اندر اگر 20 چیزیں لکھی ہوئی ہیں تو 20 میں سے اس والی چیز کو بھی اشارہ دے دے گا یہاں پہ آپ نے نا کچھ گڑبڑ کی ہے. تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کی جو ڈی بگنگ کا پروسیس ہوتا ہے کہ پروگرام میں سے بگ نکالنا یا پروگرام میں سے ایشو نکالنا یا پروگرام میں سے ایرر ڈھونڈ کے ریموو کرنا, اس کو کہتے ہیں ڈی بگنگ کمپیوٹر پروگرامنگ کی لینگویج میں. تو آپ کی جو ڈی بگنگ کی اسکل ہے نا یہ امپروو کر جائیں گی گریجولی. لیکن اگر آپ گھبرا گئے, ایرر آ گیا اور فوراً آپ نے دوسروں سے پوچھنا شروع کر دیا یار یہ دیکھو میرے پروگرام میں ایرر ہے اس کو ذرا چیک کرو کیا ہے, تو اس سے ہوگا کہ دوسرے تو آٹومیٹکلی آپ کا وہ ایرر چیک کر کے وہ بتا دیں گے کہ یار لائن نمبر فلاں میں آپ نے یہ کر دیا, اس کو ایسے کر دو تو یہ صحیح ہو جائے گا. لیکن جو آپ کی اپنی اسکل ہے نا وہ ڈیولپ نہیں ہوں گی. اور یہاں پہ اس پورے پروگرام کا مقصد آپ کی یہ ساری اسکلس, آپ کی پروگرامنگ کی اسکلس بھی اور اس کے علاوہ آپ کی جو باقی کی یہ جو ڈی بگنگ ٹائپ کی اسکل ہے, دین لاجک میکنگ کی اسکل ہے, یہ سبھی ڈیولپ کرنا جو ہے نا یہ مین مقصد ہوگا. اگر یہ کام نہیں ہو پائے گا تو آپ ایک اچھے پروگرامر ہی بن سکیں گے. ٹھیک ہے, تو اس دعا کے ساتھ کہ ہم سب اچھے پروگرامر بن سکیں ہم آج کے سیشن کا آغاز کرتے ہیں. تو جو ہماری نیکسٹ ٹائپ ہے, تھرڈ ٹائپ, وہ ہے بولین ٹائپ. بولین کوئی گریک ورڈ ہے, اور کیوں ہے, کیا ہے, اس کے لغوی معنی کیا بنتے ہیں, ابھی ہم اس بحث میں نہیں پڑھیں گے. تو اس کے اندر نا دو ہی پاسبل ویلیوز آ سکتی ہیں, یا ٹرو یا فالس. ٹرو اینڈ فالس آپ نے اسمال لیٹر میں لکھنا ہے. تو جو بولین ٹائپ ہے اس کے اندر ہم جب ویریبل کو ڈکلیئر کریں گے تو اس کے اندر وہ جو انیشلائز ہو رہا ہوگا تو یا تو ہم اس کو ٹرو یا فالس کی ویلیو دے دیں گے, اور اس کے علاوہ اس کا جو سائز ہوگا میموری میں وہ صرف 1 بائٹ ہوگا, یعنی کہ 8 بٹ کا اس کا سائز ہوگا بولین والی ٹائپ کا. پھر اس کو ڈکلیئر کرنے کا جو طریقہ ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ جیسے ہم انٹیجر ٹائپ کا ویریبل ڈکلیئر کرتے تھے تو اس میں بھی ہم یہ کرتے تھے لیٹ ویریبل نیم دیتے تھے, آگے کالن لگاتے تھے اور دین آگے اس کی ٹائپ دے دیتے ہوتے تھے یا فلو ٹائپ والے میں نا, تو i8, i16, u32 یا آئی سائز یا یو سائز. اسی طرح ہم نے دیکھا تھا کہ جو ہمارے فلو ٹائپ کے ویریبل ہوتے ہیں کل جو ہم نے ڈسکس کیا تھا اس میں آپ f32 اور f64 دے سکتے ہیں یہاں پہ. تو جب آپ کوئی بولین ٹائپ کا ویریبل ڈکلیئر کریں گے تو وہ ڈکلیئر کرتے ہوئے آپ لیٹ ویریبل نیم
कॉलन, और उसके बाद आप बूल देंगे, बूल स्टैंड्स फॉर बुलियन, कि ये आप बुलियन टाइप का एक वेरिएबल बना रहे हैं, और देन इज इक्वल टू उसमें ट्रू या फॉल्स दे देंगे जो भी आप उसकी इनिशियलाइजेशन के टाइम पे वैल्यू रखना चाह रहे हैं। ठीक है, तो ये तरीकाकार होता है बूल या बूलियन टाइप का वेरिएबल डिक्लेयर करने का रस्ट में। उसके बाद चौथी टाइप कैरेक्टर टाइप। ठीक है, कैरेक्टर की जो टाइप है वो जिस हमने 1, 2, 3 या 1.0, 2.0 यानी कि इंटीजर एंड फ्लोट के ऊपर काम किया था कल, उसी तरह एक और चीज या एक और टाइप जो टाइप है रस्ट जो जिसकी सपोर्ट करता है वो है कैरेक्टर की टाइप। तो ये जो कैरेक्टर की टाइप है ये बेसिकली इसमें अल्फाबेट के अलावा भी बहुत सारे कैरेक्टर्स आ सकते हैं। ठीक है, वो कैसे आ सकते हैं? वो ऐसे आ सकते हैं कि पुरानी जो लैंग्वेजेस सारी की सारी है ना वो उनमें जो कैरेक्टर टाइप होती है उसमें आप सिर्फ अल्फाबेट्स दे सकते थे, लाइक जो सी लैंग्वेज है उसके अलावा जो जितनी भी लैंग्वेजेस हैं उसमें जो कैरेक्टर टाइप होती है ना उसमें सिर्फ और सिर्फ स्टैंडर्ड कैरेक्टर्स आते थे, ABCD 1 2 3 4 वगैरह वगैरह ना, क्योंकि वो ASCII के ऊपर बेस कर रही होती थी। अब ASCII क्या चीज़ है, एक लंबी डिटेल है, एक कोडिंग कैटेगरी है, कोडिंग की टाइप है ना, लेकिन रस्ट में उन्होंने एक बड़ा इंपॉर्टेंट काम किया कि उन्होंने रस्ट में कैरेक्टर टाइप का जो साइज है वो 4 byte कर दिया, और इसके अंदर यूनिकोड वैल्यू स्टोर होती है। ठीक है, जो लोग तो कंप्यूटर साइंस से वाबस्ते हैं उन्हें पता होगा कि यूनिकोड वैल्यूज क्या होती हैं। जो लोग कंप्यूटर की इतनी बैकग्राउंड नहीं रखते उनके लिए इस लेवल के ऊपर फिलहाल इतना ही जानना काफ़ी है कि यूनिकोड करेक्टर सेट जो है या यूनिकोड इनकोडिंग की स्कीम जो है या यूनिकोड जो सिस्टम है उसके अंदर आप दुनिया की तकरीबन सारी लैंग्वेजेस के किसी भी हरफ को, किसी भी करेक्टर को, किसी भी लेटर को आप ला सकते हैं, यूज कर सकते हैं। ठीक है, जिस तरह हमारी उर्दू है, अब जो आम लैंग्वेजेस थी ना वो जो ASCII वगैरह को सपोर्ट करती थी उसमें क्या होता था कि उसमें आप कैरेक्टर टाइप में ABCD 1 2 3 4 इस तरह की चीजें दे सकते थे। ठीक है, लेकिन अब क्योंकि रस्ट यूनिकोड को सपोर्ट करती है तो सपोज आप किसी वेरिएबल में लेट वेरिएबल नेम इज इक्वल टू फे, फे से मुरादी वो जो हमारा उर्दू में फे होता है ना, वो स्टोर करवाना चाहते हैं तो वो भी स्टोर हो जाएगा। क्यों स्टोर हो जाएगा? क्योंकि रस्ट जब उस डाटा को स्टोर करेगी तो वो यूनिकोड टाइप में स्टोर करेगी, और यूनिकोड जो टाइप होती है वो तकरीबन सारी दुनिया की लैंग्वेजेस के करेक्टर को सपोर्ट दे रही होती है। ठीक है, तो ये आपने ख्याल रखना है कि इसके अंदर आप मतलब मल्टीपल लैंग्वेज, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम कल क्लास को कोई प्रोग्राम बना रहे हैं और वो प्रोग्राम जो है हम सपोज अपनी पाकिस्तानी आवाम के लिए बना रहे हैं और हम चाहते हैं कि वो कोई पढ़े लिखे हों या ना हों उनको कम से कम थोड़ी बहुत अंडरस्टैंडिंग हो जाए, वो प्रोग्राम यूज़ कर सकें, तो हम क्या करेंगे कि उस प्रोग्राम का इंटरफेस इंग्लिश में रखने की जगह उर्दू में रखेंगे, या अगर लोगों से कोई इनपुट ले रहे होंगे तो उर्दू में ले रहे होंगे सपोज। तो अगर हम ऐसा कोई प्रोग्राम बना रहे हैं ना तो उस सूरत में हम जब करेक्टर वाली टाइप रखेंगे उसमें हम यूज़र से कहेंगे कि जी अगर आप फॉर एग्जांपल ऑप्शन नंबर 1 पे जाना चाहते हैं तो आप अलिफ दबाएं, ऑप्शन नंबर 2 में जाना चाहते हैं तो बे दबाएं, तो ये वाला काम भी हो जाएगा, यानी कि अगर हम कोई उर्दू कीबोर्ड हमारे पास आ रहा है। ठीक है, तो इस तरह करके हम दुनिया के तकरीबन सारी लैंग्वेजेस को हम इस करेक्टर की टाइप के अंदर लेकर आ सकते हैं। तो करेक्टर जब आप डिक्लेयर करने लगते हैं तो जैसे हम कहते हैं ना लेट वेरिएबल नेम इज इक्वल टू कोई वैल्यू देते थे, उसी तरह जब हम करेक्टर टाइप की वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे और उसकी वैल्यू देने लगेंगे करेक्टर टाइप की तो उसको हम सिंगल कोट्स में लिखेंगे। ये आपने ज़रूर ख्याल रखना है कि जब हम स्ट्रिंग, जिस तरह के भी हमने असाइनमेंट नंबर 1 में किया था, सॉरी असाइनमेंट नंबर 3 के क्वेश्चन नंबर 1 में किया था, तो उसमें हम जब स्ट्रिंग दे रहे होते हैं स्ट्रिंग को पास करवाने के लिए डबल कोट यूज होते हैं। स्ट्रिंग क्या होता है? एक से ज्यादा कैरेक्टर्स के ऊपर मुश्तमिल कोई भी वर्ड या जुमला या मल्टीपल, मतलब वो तो स्ट्रिंग जो होता है वो एक कैरेक्टर से ज्यादा पर मुश्तमिल होती है, वो हम डबल कोट्स से उसको मतलब यूज करते हैं। लेकिन जो कैरेक्टर की अगर हम कोई वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं उसमें ज़ाहिर सिंगल कैरेक्टर रहेगा तो उसको हम सिंगल कोट में डिक्लेयर करेंगे। जैसा कि आप यहाँ सामने देख रहे हैं कि नीचे एक वेरिएबल डिक्लेयर हो रहा है लेट सी इज इक्वल टू, उसकी हम वैल्यू दे रहे हैं इनिशियलाइजेशन के टाइम के ऊपर जेड, और जेड को हमने सिंगल कोट में लिखा हुआ है। ठीक है,
उससे क्या हो रहा है कि मेमोरी में एक वेरिएबल बन रहा है सी नाम का, जिसका साइज होगा 4 byte, और उसके अंदर जो वैल्यू जाके स्टोर हो रही है वो है जेड। ठीक है, तो यहाँ हम थोड़ा सा ना इसका प्रैक्टिकल कर लेते हैं। तो अभी हम चलते हैं अपने कल वाले कोड की तरफ। जी, तो ये है हमारा कल वाला कोड, और इसको अब हम चेंज कर लेते हैं। तो हम कह देते हैं लेट हमने एक बूलियन टाइप का वेरिएबल डिक्लेयर कर लिया, तो हम देखते हैं कि क्या ये बूलियन टाइप प्रिंट भी हो सकती है कि नहीं हो सकती। लेट सी, तो ये मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं अपना कमांड प्रॉम्प्ट। ठीक है, हमने क्या किया था, हमने ए एक वेरिएबल बनाया जिसकी टाइप थी बूलियन, और उसको हमने वैल्यू असाइन कर दी ट्रू की, और देन उसको हमने प्रिंट करवाया प्रिंट एलन की कमांड से। ठीक है, तो लेट्स सी, अब हम इस प्रोग्राम को रन करते हैं और देखते हैं कि ये हमें कुछ आउटपुट देता है कि नहीं देता। ए की वैल्यू जो कि हमने बूलियन ट्रू दी भी थी वो हमें नजर आती है कि नहीं आती। तो हम कहते हैं जी कार्गो रन, तो जी बिल्कुल उसने इसको रन कर दिया और उसने हमें उसकी वैल्यू ट्रू रिटर्न कर दी। ठीक है, आपके लिए मैं ज़रा इसका साइज बढ़ा देता हूँ ताकि आपको इजीली नज़र आना शुरू हो जाए। और ऐसे तमाम हजरात जो आज पहली बार हमें ज्वाइन कर रहे हैं और मोबाइल से ज्वाइन कर रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि वो अपने मोबाइल को लैंडस्केप मोड में पकड़ लें। जब वो इसको लैंडस्केप मोड में पकड़ेंगे तो फिर उनकी स्क्रीन का साइज़ बड़ा हो जाएगा और उनको काफ़ी विजिबल नज़र आना शुरू हो जाएगा। ठीक है जी, तो ये देखें जी, हमने प्रोग्राम रन किया और अल्हम्दुलिल्लाह प्रोग्राम रन हो गया और उसने उसकी जो कार जो वैल्यू थी बूलियन टाइप के वेरिएबल की ट्रू वो शो कर दी। हम इसी तरह जस्ट फॉर द सेक ऑफ मजीद टेस्टिंग हम इसको फॉल्स कर देते हैं। ठीक है, हमने उसकी वैल्यू फॉल्स कर दी उसी वेरिएबल की, प्रोग्राम को सेव किया और फिर से हम चलते हैं अपने जो टर्मिनल है उसके अंदर कमांड विंडो के अंदर, और यहाँ हम इसको दोबारा से रन करवाते हैं। ठीक है, अब देखें उसने पहले हमने उसकी वैल्यू ट्रू रखी थी और जब हमने प्रोग्राम चलाया तो उसने ट्रू को यहाँ प्रिंट करवा दिया था, फिर हमने वहाँ प्रोग्राम में इसकी वैल्यू फॉल्स कर दी और जब हमने प्रोग्राम चलाया तो उसने अब यहाँ पर हमें फॉल्स शो कर दिया। ठीक है, तो ये हो गई हमारी एक तरह की प्रैक्टिस कोई बूलियन टाइप का वेरिएबल डिक्लेयर करने की, और उसको फिर हम आगे अपने प्रोग्राम के लॉजिक के मुताबिक इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे भी हमारी रिक्वायरमेंट है। फिलहाल हम इस डिक्लेरेशन वगैरह देख रहे हैं कि वेरिएबल्स कौन कौन से टाइप के होते हैं और वो कैसे बनते हैं। ठीक है, और फिर हम उनको एज पर आवर रिक्वायरमेंट लेटर ऑन अपने प्रोग्राम्स में यूज़ कर लिया करेंगे। ठीक हो गया, तो अब हम चलते हैं वापस अपने कोड की तरफ, और जो दूसरी हमने टाइप पढ़ी थी आज जो कि थी कैरेक्टर टाइप, तो अब हम कैरेक्टर टाइप को डिस्कस कर लेते हैं। ठीक हो गया, तो चले जी हम जनाब, हमने एक प्रोग्राम बना लिया। ठीक है, ये प्रोग्राम है हमारा, इसमें हमने एक वेरिएबल बनाया लेट माई कैरेक्टर, ये माइक सी एच ए आर माई कैर, ये बेसिकली वेरिएबल का नाम है और उसकी टाइप है कैरेक्टर।
और उसको हमने इनिशियल वैल्यू साइन कर दी है, ए की। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इस प्रोग्राम को कोशिश करेंगे कि चला के देखें और देखें कि ये ए प्रिंट करता है कि नहीं करता। ठीक है, तो हम चलते हैं अपनी कमांड विंडो की तरफ। ये आ गए हम टर्मिनल में। टर्मिनल में जब हम कार्गो रन करेंगे तो देखें इसने हमें यहाँ पर ए प्रिंट करके दे दिया। ठीक है, तो क्या हुआ कि हमारा इस कोड की मदद से हमने कैरेक्टर टाइप का वेरिएबल डिक्लेयर किया और उसको फिर हमने प्रिंट करवा के देखा तो वो कैरेक्टर प्रिंट हो गया। ठीक है, तो इस तरह से हम कैरेक्टर वैल्यूज जो हैं उनको हम यूज कर सकते हैं, उनको हम अपने प्रोग्राम में जहाँ पे एज पर हमारी रिक्वायरमेंट जो है हम उसको फिर इस्तेमाल में ला सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जाके इस पॉइंट के ऊपर हमारे जो करेक्टर बुलियन, फिर कल हमने पढ़े थे फ्लोट और इंटीजर, ये चार तरह के जो स्केलर टाइप के वेरिएबल जो रस सपोर्ट करती है ना, ये कंप्लीट हो गए। ठीक है, हमारी कोशिश होती है कि ये वाला काम हम कल ही ये दोनों वेरिएबल डिस्कस कर लेते, लेकिन कल एक तो असाइनमेंट का भी कुछ प्रेशर था लोगों पे और जिसकी वजह से वो चाह रहे थे कि हम थोड़ा कम टाइम दें सेशन को, तो इसकी वजह से फिर हमने कल वाला जो अपना लेक्चर था वो मुख्तसर कर दिया था। तो यहाँ जाके हमारी जो स्केलर वाली टाइप्स हैं चार, वो कंप्लीट हो जाती हैं। कौन कौन सी हैं हम एक बार रिव्यू कर लेते हैं। इंटीजर, फिर है फ्लोट, फिर है बुलियन और फिर है करेक्टर। इंटीजर में फिर दो सब टाइप्स हैं, एक इंटीजर है और एक अनसाइंड है। तो इंटीजर में क्या होता है कि इंटीजर में माइनस और प्लस यानी कि नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों वैल्यूज आ जाती हैं, जबकि अनसाइंड में सिर्फ पॉजिटिव वैल्यूज आती हैं। ठीक है, क्या होता है, कुछ इस तरह की डेटा टाइप्स होती हैं, कुछ इस तरह की रिक्वायरमेंट होती हैं जहाँ पे सिर्फ पॉजिटिव वैल्यूज आ सकती है, जैसा कि एज। अगर आप कोई ऐसा प्रोग्राम बना रहे हैं जिसमें आप किसी की एज लोगों की स्टोर करवा रहे हैं, तो जाहिर है एज कभी भी नेगेटिव नहीं होती। लोग पैदा होते हैं तो जीरो उनकी उम्र होती है, फिर वो बढ़ते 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 वन ईयर, टू ईयर, थ्री ईयर, फोर ईयर होते हैं, कभी भी माइनस ईयर नहीं होती किसी की एज। तो जब हम किसी जगह पे एज टाइप का वेरिएबल बना रहे होंगे तो हम उसको अनसाइंड बनाएंगे। ठीक है, क्योंकि उसमें नेगेटिव वैल्यू की कहीं गुंजाइश नहीं है। लेकिन अगर हम सपोज कोई ऐसा प्रोग्राम बना रहे हैं जिसमें हमने टेम्परेचर की वैल्यू स्टोर करनी है, तो अगर वो हमारा प्रोग्राम जैकबाबाद में रन हो रहा है तो वहाँ पे शायद उसकी वैल्यू 50 आ रही हो, 50 डिग्री सेंटीग्रेड। लेकिन वही प्रोग्राम अगर हम गिलगित में जाके रन करें और सर्दियों में करें तो शायद उसकी वैल्यू -5 -10 आ रही हो। ठीक है, तो टेम्परेचर की वैल्यू एक ऐसी वैल्यू है जिसमें माइनस और प्लस दोनों तरह की वैल्यूज आ रही होती हैं। तो ऐसी सूरत में हम उसको एज ए इंटीजर डिफाइन करेंगे ताकि वो नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों तरह की टेम्परेचर की वैल्यूज को रिकॉर्ड कर सके। ठीक है, तो अब हम आगे चलते हैं। आगे फिर हमने उसी बल्कि इंटीजर और अनसाइंड और साइन वाले इंटीजर, इनके इंटीजर में और अनसाइंड में दोनों में हमने देखा था कि डिक्लेयर कैसे होते हैं। तो हमने अगर साइन वाला इनके इंटीजर वाला वेरिएबल डिक्लेयर करना हो तो उसके लिए हम i8, i16, i32 और i64, ये चार साइजेस के हम इंटीजर वेरिएबल डिक्लेयर कर सकते थे। ठीक है, और इसी तरह अगर आपने अनसाइंड डिक्लेयर करना होता तो हम क्या करते हैं कि हम u8, u16, u32 और u64, ये चार हम उस टाइप के इंटीजर टाइप के हम वेरिएबल जो है ना वो डिक्लेयर कर सकते थे। ठीक है, ये मैं थोड़ा सा आपको दिखा भी देता हूँ, कल वाली जो हमने देखी थी ये देखें। ठीक है, फिर इसमें एक पांचवी टाइप आती थी आई साइज और यू साइज की। तो अगर आप आई साइज या यू साइज का वेरिएबल डिक्लेयर कर दें तो अगर आपका जो कंप्यूटर या आपका जिस डिवाइस के ऊपर आप वो प्रोग्राम रन करवा रहे हैं, अगर वो 32-bit आर्किटेक्चर वाली डिवाइस है तो आपका जो वेरिएबल बनेगा वो 32 बन जाएगा, यानी कि i32 या u32। और अगर आप 64-bit वाली मशीन के ऊपर, 64-bit आर्किटेक्चर वाली डिवाइस के ऊपर
ये प्रोग्राम रन कर रहे हैं और आपने यू साइज या आई साइज दिया हुआ था वहाँ पे वेरिएबल की टाइप, तो वो 64 बिट वाला वेरिएबल डिक्लेयर हो जाता है, ठीक है। फिर इसके बाद हमने देखा फ्लोटिंग पॉइंट। फ्लोटिंग पॉइंट में हमने देखा कि F32 और F64 दो तरह के इसमें टाइप्स कह लें या साइजेस हैं इसके। F32 जो है सिंगल प्रिसीशन सपोर्ट करता है, लेस प्रिसाइज होता है डाटा, पॉइंट्स के बाद आपको कम फिगर्स मिल रहे होते हैं, जबकि F64 डबल प्रिसीशन के साथ होता है, इसमें आपको F32 से ज़्यादा डबल और ज़्यादा प्रिसाइज किस्म की वैल्यू मिलती है, ठीक है। जहाँ आप ज़्यादा साइंटिफिक किस्म की कैलकुलेशंस कर रहे होते हैं वहाँ पे आकर float 32 या float 64 यूज़ करते हैं, और अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रिसाइज वैल्यू चाहिए होती है तो F64 यूज़ कर लेते हैं टाइप, अगर आपको कम प्रिसीशन रिक्वायर्ड होती है तो आप F32 यूज़ कर लेते हैं, ठीक हो गया। फिर उसके बाद आज हमने देख लिया था बुलियन अभी तक, और फिर करेक्टर की टाइप, ठीक है। तो यहाँ पे जाके हमारा ये जो स्केलर वाली वेरिएबल्स थे, जो डेटा टाइप्स थी, वो यहाँ पे जाके ख़त्म हो जाती हैं। फिर यहाँ पे ना चार आ रहे हैं न्यूमेरिक ऑपरेटर्स। ये चार ऑपरेटर यूज होते हैं जब हम कोई लाइक क्यूरी डिज़ाइन कर रहे होते हैं, कोई इक्वेशन डिज़ाइन कर रहे होते हैं, कोई स्टेटमेंट बना रहे होते हैं जिसमें एवेल्यूएट होना होता है, तो वहाँ पे हम भी ना ये मैथमेटिकल ये चार ऑपरेटर्स होते हैं, न्यूमेरिक ऑपरेटर्स हैं जो कि नंबर्स के ऊपर ऑपरेट करते हैं, ठीक है। पहला वाला है प्लस, ये सिंबल एडिशन के लिए यूज़ होता है, इसकी उन्होंने आगे एग्जांपल दी हुई है कि अगर आपने फॉर एग्जांपल दो नंबर ऐड करने हैं तो आप 4 + 2 कर देंगे, तो ये जो इवेल्यूएट होगी तो उसका रिजल्ट आ जाएगा 6। और इसकी जगह वेरिएबल के नेम भी स्टोर कर सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल हमने अभी हम इसको देख लेते हैं बल्कि प्रैक्टिकली थोड़ा सा, पर हम पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं ऑपरेटर स्कोर, फिर इसको प्रैक्टिकली देखेंगे। तो प्लस होता है जी एडिशन के लिए, माइनस सब्ट्रैक्शन के लिए होता है, ये जो स्टेरिक है एस्ट्रिक जो है ये मल्टीप्लाई के लिए यूज होता है, और स्लैश जो है ये डिवीजन के लिए यूज होती है, ठीक है। तो जब आप इक्वेशन बना रहे होंगे तो वहाँ पे आप ये अगर आपने दो वैल्यूज को प्लस कराना है तो प्लस का साइन, माइनस कराना है तो माइनस का साइन, मल्टीप्लाई कराना है तो एस्ट्रिक का साइन, और डिवीजन करानी है तो स्लैश का साइन यूज होता है। और एक थोड़ा सा अनफेमिलियर चीज जो इसमें आई हुई है वो है परसेंटेज। तो ये जो परसेंटेज है ना ये मॉडुलस को शो करता है। मॉडुलस क्या चीज है कि जब आप डिवीजन करवाते हैं तो आपके पास एक रिमाइंडर बचता है ना नीचे, ये जो रिमाइंडर होता है ना ये बेसिकली वो अगर आपने एक्सेस करा उसका देखना ऊपर वाली लाइन देखें जो सेकंड लास्ट है स्लैश, तो ये आपको डिवीजन देती है। आप 4/2 करेंगे तो ये 4 को 2 से डिवाइड करेगा और उसका जवाब जो है वो 2 दे देगा डिवाइडर, ठीक है। लेकिन अगर आप 5 को 2 से डिवाइड करें तो ये क्या जवाब देगा, ये तब भी 2 ही देगा, क्यों कि 2 2s are 4, तो जो डिवाइडर है उसमें तो यानी कि 2 आ जाएगा और नीचे रिमाइंडर बचेगा 1। तो अगर आपने आपका मकसद ये हो कि मैंने बेसिकली डिवाइडर नहीं मैंने एक्चुअली मॉडुलस गेट करना है, तो फिर आप ये परसेंटेज का साइन यूज करेंगे, तो अब आप 5% 2 देंगे तो ये आपको जो रिमाइंडर है 1 वो रिटर्न कर देगा, ठीक है। तो इसको हम इन चारों पांचों को ना ये प्रैक्टिकली जरा देख लेते हैं।
जी जनाब, देखिए जी, हमने एक प्रोग्राम बना लिया और इसमें हमने दो नंबर ले लिए, नम वन जिसकी वैल्यू है 20 और टाइप है I32, इंटीजर 32। नम टू बना लिया इसी तरह से I32 टाइप का, उसके अंदर वैल्यू हमने दे दी 10। ठीक है, तो अब हमने क्या किया, हमने एडिशन करवाई। ये जो ये वाली लाइन है जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ठीक है, इसमें क्या हुआ कि हमने प्रिंट करवाया एडिशन और फिर यहाँ पे हमने कोई वैल्यू करवाई, और कौन सी वैल्यू करवाई, ये वाली, ये नम वन प्लस नम टू के साथ। तो होगा ये कि जब ये प्रोग्राम चलेगा तो ये नम वन प्लस नम टू को सॉल्व करेगा, तो नम वन में 20 पड़ा हुआ है, नम टू में 10 पड़ा हुआ है, तो इसका जवाब नम वन प्लस नम टू 30 आ जाएगा और 30 डिस्प्ले कर देगा। फिर सेकेंड लाइन में ये नम वन माइनस नम टू, ठीक है, ये 20 माइनस 10, इसको वैल्यूएट करेगा तो रिजल्ट आएगा 10। 10 को वो यहाँ पे रख देगा और लेटर ऑन 10 प्रिंट हो जाएगा। फिर इसी तरह से मल्टीप्लिकेशन, इन दोनों नंबरों को मल्टीप्लाई करेगा और रिजल्ट देगा, और इसी तरह डिवीजन में इन दोनों नंबरों को डिवाइड करेगा और फिर रिजल्ट देगा। और आखिर में हमने रिमाइंडर वाला भी काम किया है कि ये नम वन परसेंट नम टू, यानी कि नम वन को नम टू से डिवाइड करेगा और जो रिमाइंडर है तो वो हमें शो कर देगा। ठीक है, तो अब हम इस प्रोग्राम को सेव करते हैं और चला कर देखते हैं कि ये हमें क्या रिजल्ट देता है। तो हम जा रहे हैं अपने टर्मिनल विंडो की तरफ। ठीक है जी, देखें हमारा जो पहला नंबर था वो 20 था और नेक्स्ट नंबर 1 था। जब हमने दोनों को डिवाइड किया, एडिशन के केस में 30 रिजल्ट आया, सब्ट्रैक्ट किया तो 10 आया, मल्टीप्लाई किया तो 20 मल्टीप्लाइड बाय 10 200 आ गया, डिवीजन किया तो 20 डिवाइडेड बाय 2 तो रिजल्ट आया 20 डिवाइडेड बाय 10 तो रिजल्ट आया 2। और रिमाइंडर अगर हम 20 को 10 से डिवाइड करें तो रिमाइंडर कुछ भी नहीं बचता, 0, तो उसने हमें रिमाइंडर शो कर दिया। ठीक है, तो ये एक बार हम फिर वापस बोर्ड पे चलते हैं, एक नज़र आप ये कोड देख लें, या इवन इसकी को लिखना चाह रहे हैं तो उसे बेहतर है कि इसकी स्क्रीनशॉट ले लें। ठीक है, तो ये है कोड हमारा जिसमें हम लोगों ने प्रैक्टिस की। ये जो हमारे न्यूमेरिक ऑपरेटर हैं प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड और रिमाइंडर के, ठीक है, ये हमने इस प्रोग्राम में प्रैक्टिकली देख लिए कि कैसे होते हैं। ठीक है, यहाँ पे ना हम एक और काम भी कर सकते हैं। ठीक है, वो क्या है, यहाँ पे देखें हमने इस को एग्जीक्यूट करवाया जब प्रिंट एलएम की स्टेटमेंट को, तो उसके अंदर ही हमने कैलकुलेशन भी करवा ली और उसको डिस्प्ले करवा लिया, हमने उस कैलकुलेशन को किसी वेरिएबल में स्टोर नहीं किया। ठीक है, तो प्रोग्रामिंग करने का एक और या बाजू का हमारी रिक्वायरमेंट ऐसी हो सकती है, तो हम ये भी कर सकते हैं, हम कहें लेट सम, एक नया वेरिएबल बना रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल I32 साइज का इज इक्वल टू नम वन प्लस नम टू। ठीक है, अब क्या हो रहा है कि ये नम वन और नम टू एवेल्यूएट हो रहे हैं और इनकी जो एडिशन की वैल्यू है वो जा रही है सम नाम के नए वेरिएबल में। ठीक है, और यहाँ पे अब हम सिंपल वो जो सम नाम का वेरिएबल है ना उसको यहाँ प्रिंट करवा लेते हैं। ठीक है, इसमें हमने पहले क्या किया था, हमने डायरेक्ट जो प्रिंट एलन की स्टेटमेंट थी वहीं पे हमने कैलकुलेशन भी करवाई थी, उसको उसी वक्त प्रिंट भी करवा लिया था, उसको हमने किसी वेरिएबल में स्टोर नहीं किया था। लेकिन इट इज़ क्वाइट पॉसिबल कि हमारे प्रोग्राम की रिक्वायरमेंट हो कि हम वो जो स्टेटमेंट कैलकुलेट करवा रहे हैं उसको हम किसी वेरिएबल में स्टोर रखें और फिर बाद में उस जो रिजल्ट आया उसको किसी और जगह पर यूज़ करें। तो ऐसी सूरत हाल में हम क्या कर सकते हैं कि हम चाहें, अभी हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हमारी या हमारे प्रोग्राम की रिक्वायरमेंट क्या है, हम चाहें तो हम ये सारी कैलकुलेशन अलग से करवा सकते हैं। ठीक है, और उन कैलकुलेशन को कुछ खास वेरिएबल्स में स्टोर करवा सकते हैं और लेटर ऑन हम उन वेरिएबल्स को रीयूज कर सकते हैं, प्रिंट करवा सकते हैं।
या दूसरा तरीका ये है जो भी हमने पहले देखा था कि हम इन वैल्यूज को एज इट इज साथ ही एवेल्यूएशन करवाएं, साथ ही कैलकुलेट करवाएं और साथ ही प्रिंट भी करवा दें, ठीक है। तो ये भी जो हमने पहले भी थोड़ा सा प्रोग्राम का हिस्सा देखा था वो सारा क्या कर रहा था कि वो रन टाइम पे एवेल्यूएट करवा रहा था, कैलकुलेशन करवा रहा था और साथ ही वो डिस्प्ले भी करवा रहा था, उसको कहीं रैम में किसी वेरिएबल में स्टोर नहीं करवा रहा था। अब हम इसी प्रोग्राम को जो भी आपने चलते हुए देखा इसको मॉडिफाई करेंगे और मॉडिफाई करने के बाद इन कैलकुलेशंस को पहले किसी अगेन वेरिएबल में स्टोर करवाएंगे और देन हम उसको डिस्प्ले भी करवाएंगे, ठीक है। तो अब हम देखें आपके सामने क्या करने लगे हैं, हमने सम वाला काम कर लिया, फिर हम कहते हैं लेट एस यू बी सब्ट्रैक्ट i32 इज इक्वल टू num1 माइनस num2, ठीक है। इसी तरह हम कहते हैं लेट mul मल्टीप्लाई के लिए और फिर div डिवाइड के लिए। तो अब हमने क्या किया, हमने यहाँ पे चार नए वेरिएबल्स बना लिए। अच्छा ऐसा है कि हमारे फर्स्ट सेशन का टाइम हो रहा है ख़त्म, तो आप मुझे दें सिर्फ 3 से 4 मिनट और आप प्लीज़ आ जाएं 10:12 पे, मैं ग्रुप के ऊपर दोबारा मैसेज करता हूँ नया लिंक, तो आप मुझे दोबारा ज्वाइन करें और हम यहीं से आगे चलेंगे, इस चीज़ को मैं एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। तो आप काइंडली मैं अभी मीटिंग एंड कर रहा हूँ, आप सिर्फ 3-4 मिनट वेट करें, वहीं ग्रुप में मैं नया लिंक भेजूंगा, तो आप उस लिंक को ज्वाइन करके 3-4 मिनट के बाद दोबारा से मुझे यहीं से ज्वाइन कर लीजिएगा, हम यहाँ से आगे चलेंगे, ठीक है। तो चलिए जी मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।